दिस बार सोनू मिश्रा बैक इन न्यू वीडियो। स्वागत है एक बार आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। सामने प्रस्तुत एक बार फिर से आप लोगों के सामने झंडू बाम क्या काम करता है, कैसे काम करता है, किसके लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी है, इसके बारे में बात करते हैं। झंडू बाम क्या है कि आप कहते हैं ना कि एक चीज़ है, इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा है। झंडू बाम सबसे पहले मैं बिना टाइम वेस्ट किए आपको टॉपिक बताता हूँ। यदि आपको जुकाम है, खांसी है, तो आप इस झंडू बाम को बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हो। एंड ये झंडू बाम आपको बहुत ज़्यादा कारगर, बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट देने वाला है। ये दो तरह की होती है, एक तो हरी डब्बा है, एक लाल डब्बा में भी आती है। तो जो लाल डब्बे में आती है तो बहुत ज़्यादा जलन करती है, बहुत ज़्यादा उसको बर्दाश्त करना थोड़ा मुश्किल होता है, डिफिकल्ट होता है। और जो ये है, इसको बर्दाश्त करना थोड़ा सहज होता है, थोड़ा सा ये नॉर्मल होता है उससे। बट फ़ायदे दोनों के बिल्कुल सेम है। थोड़ा नॉर्मल तो थोड़ा कम, थोड़ा सा मतलब लाल वाले से थोड़ा कम है, बाकी ये बहुत अच्छा है। यदि कोई जुकाम हो रहा है तो आप अपने नाक में, कान में, सॉरी कान में करो, नाक में एंड हेड की जो है साइड साइड में आप लगा सकते हो। एंड उसके बाद गले के नीचे लगा लो एंड थोड़ा रीढ़ की हड्डी के नीचे वाले भाग पे आप लगा लो, तो आपका जुकाम ये 1 से 2 दिन में चट्टे से खत्म। फर्स्ट डे आपको थोड़ा सा इंप्रूवमेंट मिलेगा, आई मीन टू से आपकी परेशानी बिल्कुल दूर हो जाएगी। सेकेंड डे आपको बिल्कुल से खत्म हो जाएगा। यदि आपको खांसी है तो खांसी के वक्त भी आप लगा सकते हो। यदि आपको ज़्यादा मतलब हेडेक हो रहा है तो भी आप सर पे लगा सकते हो, थोड़ा थोड़ा मालिश कर सकते हो। मालिश करने के बाद आपको ये झंडू बाम बहुत ज़्यादा फायदा देने वाला है। दूसरी चीज़ का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आपको इसमें दिखाई दे रहा होगा। 20% जो है फ्री मिल रहा है आपको झंडू बाम। उसके बाद बात करते हैं कि क्या है कैसे है। तो झंडू बाम आयुर्वेदिक प्रोप्रिएटरी मेडिसिन कंपोजिशन इन W/W। ओके, सो थोड़ा सा इसको मैंने वो रिज्यूम किया हुआ है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा। तो मैं थोड़ा पढ़ के दिखाता हूँ, पढ़ के बताता हूँ आपको इसके बारे में, ये कैसे क्या है, क्या काम करता है। तो उसमें सबसे पहले लिखा हुआ है ये, इसमें सत्व 12% मिला हुआ है इसमें। एंड इसमें मेंथा मिला हुआ है। एंड उसके बाद इसमें गॉथलेरिया फ्रैगनेस्टिसिमा मिला हुआ है। और इधर लिखा हुआ है इन्होंने, बिल्कुल स्पष्ट, आप पढ़ लेना। उसके बाद आप वीडियो को पॉज करें, पढ़ सकते हो बहुत अच्छे से, जैसे आपको समझ में आएगा। तो आप देख लेना एक बारी। उसके बाद इमामी लिमिटेड कंपनी ने इसको बनाया हुआ है। एंड जो इसका प्राइस है वो बता देता हूँ मैं। प्राइस है इसका 35 रुपीज़। देख लो, छोटे से एक बोतल का 35 रुपीज़ इसका आपको प्राइस है, जिसमें आपको ये 35 में मिल जाएगा। ये आपको स्पष्ट दिख गया। एंड इसकी एक्सपायरी आपको दिख ही रहा है, 18 में बना हुआ। 3 साल की एक्सपायरी होती है नॉर्मली, ये मतलब ये वैसे एक्सपायर तो होते ही नहीं, आयुर्वेदिक चीज़ एक्सपायर नहीं होते, बट फिर भी एक मतलब नॉर्मली बोलने के लिए उन्होंने दिया हुआ है कि एक्सपायर है। ठीक है, आपको जुकाम अस्थमा वगैरह टाइप ऐसा कुछ हो रहा है ठंड के मौसम में, अभी हेडेक हो रही है, तो आप इस झंडू को यूज़ करके एंड आप अच्छे से इसको लगा के इसका अच्छा रिजल्ट ले सकते हो। ओके गाइस, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कर दो इस वीडियो को लाइक। एंड उसके बाद आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम तो कर दो सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर दिस वीडियो, लव यू ऑल गाइस, बाय बाय।